आवाज लगे दूसरे का रास्ता बंद किया हुआ है सतीश नेशनल का वसीम का नाम है। बहुत ही अच्छा मुकाबला, कांटे का मुकाबला, जोर का मुकाबला। काफी अच्छे निकासी लेकर इसमें अभी कामयाबी के साथ लड्डू को याद है सबक है बासिर का अच्छा स्मैश बासिर अच्छा खेल है खाने की जानब से बहुत ही अच्छा जानब से सही बन गई यार मेरा ध्यान और काफी पुरजोश दिखाई दे रहे हैं यकीनी तौर पे। बहुत ही अच्छी स्मैश, तालियां भी चाहिए के लिए प्लीज। बड़ी वीआईपी बरेंदी भी होगा मैं तो मैच ही पीछे भी था लाउडरी का वर्सेस अगर तो यहां पे लीड हासिल है 3 पॉइंट्स की राजा थोड़ा मत डर नासिर उन्हें बहुत ध्यान कोई मौका नहीं मिला मुसीब को पैरी करने का, कामयाबी हासिल की यहाँ पे स्मैश की सूरत में। अभी किया था यहाँ पे और बहुत ही खूबसूरत तरीके से खेले स्टैमिना को यूटिलाइज किया यहाँ पे कमाल की परफॉर्मेंस है मिस्टर अदील की जानब से। इस मरतबा अच्छा क्रॉस है फकर बट्टू की जानब से। लाउडरी राजा दमत था यार फकर बट्टू कोई मौका नहीं दिया यहाँ पे रिसीविंग का, बहुत ही अच्छी स्मैश काबिल कदर स्मैश है फकर बट्टू की जानब से। 1-3 मासूम ने टच करवा गया इस मरतबा कॉम्पिटेंट स्मैश दिया आप तो सटे दिया पोल दिया बहुत अच्छी स्मैश है नसीब कुमार की जानब से। There's a magnificent smash from Mr. Nasiib Kumar. लड्डू बेच रहा है तो आना लड्डू के पास सारे कोई बेच रहा है जोर का मुकाबला, कांटे का मुकाबला और जोश मुकाबला यहाँ को देखने को मिल रहा है यकीनी तौर पे। बहुत ही अच्छी स्मैश है हाथ की जानब से। इस मरतबा रिसीविंग का कोई मौका नहीं दिया। Two four का वर्सेस सर्विस करेंगे बरकत की जानब से और इस मरतबा आउट सर्विस कर दी।
मिस्टर नासिर लिब्रो सर्विस करेंगे। इमरान अच्छी स्मैश है, जोरदार ताली देनी चाहिए। बहुत ही अच्छी कॉम्पिटेंट स्मैश। नीला दिया यूएस हाँ ये उसे पिक करते बोलता अच्छा रिसीव है वसीम की बहुत ही अच्छी स्मैश। लड्डू गया लड्डू दिया फुल जोश है जोरदार मुकाबला, कांटे का मुकाबला, गजब का मुकाबला इस पर बहुत ही अच्छा खेलते हुए दोनों टीमें। अच्छा डिफेंस है, आसिफ मानी अच्छा ब्लॉक है। आदिल, उस्मान, इमरान, ये देखो ये टप्पड़ देता था कमाल की यहाँ पे स्मैश दिखाई। लाया बकरी Heads up, brilliant smash from Mr. Prokometu. 3-4 का वर्सेस हाँ काफी गाजर गान स्मैश के बहुत ही अच्छे तरीके जिसमें के साथ नियति और ईमानदारी के साथ खेलते हुए ये हरीफ और दूर ही खेलता रहा तमाम तरह वाले काशी जी को यूटिलाइज करते हुए दोनों साइड्स के प्लेयर्स खासा जोश और खरोश पाया गया अभी इस मैच में। आसिफ मानी का आइडिया लेकिन यहाँ पे रिसीव किया इस बॉल को। बहुत ही अच्छी स्मैश है, ताली होनी चाहिए। It's a great smash. Está aí. Aí tá aí nesse आसिफ मानी Aí बाल खोजे खोजे अब खोजे बाल अरे बहुत सही आई बाल का क्या करो यार ए लाइफ मेरी यार आई आई लाइट खराब बाल बता चले यार मुनज़्ज़म तरीके से खेलते हुए दोनों टीमें। Well effort for both sides. तो सही एक तो सही आज लो हाँ हो रही थी कैसे से दिला जा अच्छा किया यहाँ पे हार्दिक की जानब से। इसमें बॉल सीधी का कोई मौका नहीं था। अपनी गेम में काफी सुझाव पैदा किया बरकत क्लब ने। 4 आसिफ लिखो ना सर यार तीन करता बहुत ही अच्छा स्ट्राइक है। It's a tremendous spike from the आज से मोड़ है चाल दे यार क्यों खाना यार से नहीं खाए बड़ा कवे तो सी ए बड़ा अभी बहुत ही अच्छी स्मैश, ब्यूटीफुल स्मैश इस दिल की जानब से। 4 नासिर लिखो आप सर्विस करेंगे। बहुत अच्छी स्मैश है। काफी ज्यादा गर्मजोशी बलबला अंगेजी दिखने में मिल रही है दोनों टीमों खिलाड़ियों की जानिब से। 5-4 अभी बहुत अच्छा ब्लॉक है इस मुकाबले में बिट्टू की जानिब से। इस मौका कॉम्पिटिटिव रेजिस्टेंस थी और
दिल्ली और 60 मार दी। दोनों टीमों को ही तमाम तमाशाई एनकरेज करते हुए यकीनी तौर पे इस दिल्ली है शरीफ माहौल और बेहतरीन एक्साइटमेंट से ये तकबंदोज होते हुए वसीम ने बुलंदा ना वसीम बुलाना बड़ी तादाद इस ग्राउंड में मौजूद है इस मैच को एंजॉय करते हुए 6-4 वसीम अदील स्टाइल बहुत गरम